2019। तो मूव करते हैं डायरेक्टली अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख ऑफिशियली बिकेम टू सेपरेट यूनियन टेरिटरीज ऑफ इंडिया ऑन विच डे। तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो JNK है उसका बाइफर्केशन कर दिया गया था 5 अगस्त को, और 5 अगस्त को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये डिक्लेयर कर दिया था कि जो आर्टिकल 370 है वो अबॉलिश कर दिया था। अब ये आर्टिकल 370 से रिलेटेड क्या क्या आप लोगों को जानने की ज़रूरत है, वो 3-4 फैक्ट हैं, आप लोग याद रखिए। फर्स्ट थिंग इज़ कि आर्टिकल 370 है वो कॉन्स्टिट्यूशन के 21 जो पार्ट है उसमें इसका जिक्र किया गया है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, ये टेम्प्रेरी प्रोविज़न था शुरुआत में, ओके। और फोर्थ जो थर्ड वाला इसका प्रोविज़न है, जब ये अबॉलिश हुआ इसे 5 अगस्त को, उसके बाद 2 UT बना दी गई। UT मतलब यूनियन टेरिटरी। अब दो यूनियन टेरिटरी बनी, उनका नाम था, एक का नाम था जम्मू एंड कश्मीर एंड दूसरी वाले का था लद्दाख। तो एक तो JNK बना और दूसरा बना लद्दाख। और जो लद्दाख वाला था वो विदाउट लेजिस्लेचर था, जो UT था। मतलब जैसे दिल्ली आपने देखा होगा, दिल्ली में क्या है, CM भी होते हैं और गवर्नर भी होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर। आप लोगों को पता है अपने अपने स्टेट में एक गवर्नर होता है जो कि अपॉइंट करता है किसको, जब चीफ मिनिस्टर होता है उसके ऊपर गवर्नर होता है। ऐसे ही हर यूटी में लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, और बहुत सारी यूटी जैसे कि चंडीगढ़ रहा, इन सब में एडमिनिस्ट्रेटर बोलते हैं उसे। नाम डिफरेंट है बस, लेकिन काम सेम ही है, ओके। तो ऐसे ही ये दोनों यूटी जब बनी, JNK एंड लद्दाख, तो JNK वाली जो बनी थी उसमें लेजिस्लेचर भी था जैसे दिल्ली की तरह, और लेफ्टिनेंट गवर्नर भी। और जो लद्दाख है उसमें बस लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो डायरेक्टली किसके अंडर में काम करेगा, सेंटर के अंडर में, ओके। ये सब चीज़ें आप लोगों को जानने की ज़रूरत थी। तो जब ये अबॉलिश हुई थी तो ये हुआ था टेम्प्रेरी, मतलब ये इम्प्लीमेंट होगा कुछ समय बाद, जो वो टाइम है उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों से कि वो कौन सी डेट है जिस पे कि ऑफिशियली सेपरेट हो जाएंगे। तो वो है 31 अक्टूबर। तो जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन C। आप देख सकते हैं कि इंडिया का आप मैप देखेंगे तो उसके जो नदर्न पोर्शन है उसमें आप लोगों को ये जो कलर्ड पोर्शन है उसमें अगर वेस्ट साइड में देखेंगे और ईस्ट साइड में आप देखने की कोशिश करेंगे तो ईस्टर्न पोर्शन है उसे लद्दाख बोला गया है, जिसमें लिखा हुआ है UT विदाउट असेंबली। असेंबली का सेंस है कि वहाँ जो इलेक्टेड लोग होंगे, MP जो MLA वगैरह, उनका CM नहीं बनेगा उसके ऊपर, ओके। तो वहाँ MLA वगैरह के इलेक्शन नहीं होंगे, किसके होंगे, डायरेक्ट MP वगैरह के। और जो JNK होगा, जो UT बना है जो कि वेस्टर्न साइड में है, उसमें क्या होगा, उसमें दिल्ली जैसा मॉडल रहेगा। दिल्ली में क्या है कि वहाँ पे MLA भी चुने जाते हैं, ओके। और एक CM भी होगा। और ऊपर वाला पोर्शन है ये पूरा JNK तो है, जम्मू एंड कश्मीर उस टाइम का जब इंडिया आज़ाद हुआ था। लेकिन जो ये वाला पोर्शन है, यहाँ जो लाइन आपको दिख रही है जो दूसरे कलर में है, ये वाला पोर्शन इसको POK बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, ओके। और जो ये लाइन है ये LOCC को बोलते हैं, ठीक है। यहीं पे इंडिया की तरफ से आर्मी तैनात है, ओके। तो ये इसकी लोकेशन के बारे में था। और ये वाला जो पोर्शन है ये अक्साई चेन है जो कि चीन के अंडर में है, और इधर वाला पाकिस्तान के अंडर में है। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट क्लेम करती है कि ये पूरा पोर्शन यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक ये इंडिया का ही है, ओके। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2। हु विल बी स्worn एज लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ JNK एंड लद्दाख। तो लद्दाख का जैसे मैं जिक्र कर रहा था और JNK का जिक्र कर रहा था, जब UT बनी है तो उनका लेफ्टिनेंट गवर्नर कोई ना कोई होगा। तो उन्हें शपथ दिलाई जाएगी, वो कौन कौन इंसान हैं, कौन कौन शख्सियत हैं जो उनके फर्स्ट गवर्नर बनने वाले हैं। तो आप देखेंगे ऑप्शन A में गिरीश चंद्र मुर्मू और राधा कृष्णन माथुर। जो राधा कृष्णन माथुर हैं वो लद्दाख के गवर्नर बनेंगे, एक्स ब्यूरोक्रेट हैं ये। और गिरीश चंद्र मुर्मू ये JNK के बनेंगे, ओके। और JNK के बनेंगे ये फॉर्मर IPS ऑफिसर हैं ये, ठीक। तो जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका फाइनल आंसर होगा ऑप्शन A। ये इनके पिक्चर हैं, आप देख सकते हैं कि गिरीश चंद्र मुर्मू हैं जो ये वाली शख्सियत हैं, और ये वाले राधा कृष्णन माथुर हैं।
तो राधा कृष्ण माथुर किस यूटी के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, वो हैं लद्दाख के। और आप विदर्भ वाले पोर्शन में देखेंगे तो यहाँ पे गिरीश चंद मुर्मू, ये हैं JNK के। ओके, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 3 में पूछा गया है कि KBR जो कि काशु ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन विच स्टेट, वो कौन सा स्टेट है जिसमें KBR करके एक राष्ट्रीय उद्यान वो स्थित है। क्वेश्चन बहुत फैक्चुअल है, पर एक चीज़ समझ लेते हैं इसमें कि नेशनल पार्क होते क्या हैं बेसिकली। ओके, तो आप लोगों को पता होगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट होता है एक, जो कि 1972 में इम्प्लीमेंट किया गया, मतलब बनाया गया, पार्लियामेंट द्वारा पास किया गया। एक चीज़ मैं समझा देता हूँ यहाँ पे कि बिल का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ जो रॉ फॉर्म में जब पार्लियामेंट में प्रोसीड की जाती है तो वो बिल होती है, जब पास हो जाती है तो एक्ट बन जाता है। ठीक, सेम चीज़ के आगे बिल लगता है, मतलब एंड में बिल लगता है जब वो प्रोसीडिंग में होती है, और जैसे ही वो पास होती है पार्लियामेंट से और प्रेसिडेंट के सिग्नेचर होते हैं, वही सेम चीज़ को एक्ट बोलने लगते हैं। ठीक, तो ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट मतलब पार्लियामेंट के द्वारा पास हुआ एक्ट है। कब हुआ था? 1972 में। इसमें ये बात का जिक्र किया गया कि वाइल्ड लाइफ है उसको हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए। और वाइल्ड लाइफ में सब लोग आते हैं, लाइक प्लांट से लेके एनिमल सारे। अब इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए उनका जो इकोसिस्टम है, उनके हैबिटेट्स हैं, उन्हें बचाना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए क्या किया गया, डेजिग्नेटेड प्लेस और डेजिग्नेटेड नेशनल पार्क्स बनाए गए। नेशनल पार्क में क्या होता है कि पूरा इकोसिस्टम होता है जिसमें कि जो फ्लोरा एंड फौना दोनों एक साथ रहते हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई गई जिनमें कि स्पेशल कोई भी जैसे जानवर है, जैसे कि टाइगर्स रिजर्व बनाए गए, ये सब बनाए गए, इन सब के लिए बनाए गए। उसके बाद क्या हुआ, सन 2002 में इस वाले एक्ट को अमेंड किया गया। तो इसका मतलब क्या है, जो मैंने लाइन बोली अमेंड किया गया, अमेंड का मतलब कि एक्ट में कुछ सुधार किया गया। उस एक्ट में 2 जगह और जोड़ दी गई जिनको लाइक प्रोटेक्टेड एरिया का दर्जा दिया गया एक्ट के तहत। एक्ट के तहत क्या है, इनमें 2 चीज़ जोड़ी गई, कंजर्वेशन रिजर्व, मतलब कि बहुत सारे एरिया हैं उनको कंजर्वेशन रिजर्व का दर्जा दिया गया, और एक लास्ट में कम्युनिटी रिजर्व। ओके, इन्हें भी किसका हिस्सा दे दिया गया, प्रोटेक्टेड एरियाज का। ओके, तो ये चारों किसमें, पहली चीज़ आपको क्या रखनी है, किस एक्ट के तहत है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो कि 1972 में आया, और उसमें 4 जिक्र किया गया, नेशनल पार्क्स का, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ का, और कंजर्वेशन रिजर्व और कम्युनिटी रिजर्व का। उनमें से एक नेशनल पार्क है जो कि KBR है, जिसका कि जिक्र इस क्वेश्चन में किया गया है। ओके, तो इसमें पूछा गया है क्वेश्चन में कि ये किस जगह स्थित है, तो ये है तेलंगाना स्टेट में, और ये वैसे जो एग्जैक्ट प्लेस देखेंगे आप तो ये हैदराबाद में है। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 3 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। ये देखेंगे आप, इंडिया का मैप है ये, यहाँ पे देख पाएंगे आप, ये वाला पोर्शन ये है तेलंगाना रीजन। ठीक, अब इसको आप मैग्नीफाई करिए यहाँ पे आके, ये दूसरा मैप है जिसमें मैंने मैग्नीफाई किया, मतलब इस वाले जो मैप को इसको बड़ा किया है मैंने। तो जब बड़ा करके देखेंगे आप तो यहाँ वाले पोर्शन में एक लिस्ट दी हुई है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में, राइट साइड में सॉरी, तो वो लिस्ट है, सॉरी जो लिस्ट है उसमें देखेंगे आप 9 नंबर पे देखिए KBR लिखा हुआ है, और ये KBR 9 नंबर आप इधर देखें तो यहाँ पे ये प्लेस है जो कि 9 है, तो ये KBR बता रहा है कि ये इस जगह पे लोकेटेड है। आप ये एरिया देख रहे होंगे, ये AP का एरिया, आंध्र प्रदेश का एरिया, और उसके साइड में देखेंगे यहाँ बे ऑफ बंगाल रीजन है। और आंध्र प्रदेश में कौन सा जो पोर्ट है जिससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ट्रेड होता है, वो है विशाखापत्तनम। ओके, और ये तेलंगाना रीजन है। इसके जो CM हैं उनका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, अभी करंट में उनके CM कौन है। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज न्यू चीफ जस्टिस ऑफ मद्रास हाई कोर्ट। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो मद्रास हाई कोर्ट है उसके नए चीफ जस्टिस मतलब बहुत सारे जज होंगे, उनमें एक चीफ होंगे, उनको चीफ जस्टिस बोला जाएगा। ठीक है, कौन नियुक्त किए गए हैं, पहले 2 चीज़ समझ लेते हैं हम इसमें। सबसे पहले चीज़ कि हाई कोर्ट हायरार्की में कहाँ आता है, जैसे सबसे ऊपर होता है सुप्रीम कोर्ट जो कि पूरी यूनियन मतलब सारे स्टेट्स को मिला के उसको उसके ऊपर है, वहाँ पे आप अल्टीमेट कोर्ट है वो इंडिया का। उसके नीचे आते हैं हाई कोर्ट्स,
ठीक है। उसके नीचे फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स आते हैं, देन फिर सबऑर्डिनेट कोर्ट्स आते हैं जो कि जो फैमिली मैटर्स हैं और ये सब बाकी चीज़ों को डील करते हैं। अब एक नया कॉन्सेप्ट भी आया है ग्राम पंचायत और ग्राम न्यायालय करके, यहाँ पे भी चलता है, लेकिन यहाँ तक जाने की ज़रूरत नहीं, हम लोग हाई कोर्ट्स की बात कर रहे हैं। अभी इंडिया में 24 हाई कोर्ट्स हैं, इनमें से एक हाई कोर्ट है जिसको कि मद्रास हाई कोर्ट बोलते हैं। ओके, आप लोग इस बात से शायद वाकिफ़ हों कि एक एक हाई कोर्ट का जो जुरिस्डिक्शन है वो दो दो स्टेट्स में हो सकता है, क्योंकि आपको पता है इंडिया में कितने स्टेट्स हैं अभी, 28 स्टेट्स हैं और यूटी कितने 9। ठीक है, अब जो 28 स्टेट हैं तो 24 हाई कोर्ट कहाँ से हो गई, कम हो, ये नंबर कम है ना 28 से। तो इससे आप लोग आइडिया लगा सकते हैं कि जो एक एक हाई कोर्ट है उसका जुरिस्डिक्शन दो दो स्टेट्स में हो सकता है। ओके, तो जो मद्रास हाई कोर्ट है उसमें चीफ जस्टिस नियुक्त हुए हैं, तो नियुक्त हुए मतलब अपॉइंट हुए हैं, तो इसका प्रोसीजर कुछ रहा होगा, तो उसे भी समझ लेते हैं हम लोग। एक होता है कॉलेजियम सिस्टम, न्यूज़पेपर में आता रहता है, 2014 के आसपास बहुत न्यूज़ में आया था, क्योंकि वहाँ पे एनजेसी एक्ट आया था उस समय, इसके बारे में बहुत प्रोविज़न आया था और प्लस न्यूज़पेपर्स में हर रोज़ आर्टिकल्स आते थे। कॉलेजियम सिस्टम में क्या है कि एक कॉलेजियम होता है जिसमें 4+1, मतलब सुप्रीम कोर्ट के जो सबसे सीनियर मोस्ट जज हैं 4 वो, और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया CJI। ठीक है, तो इनको मिला के एक कमेटी बनती है, एक कॉलेजियम बोलते हैं जिसको, कॉलेजियम नाम दिया जाता है। वो कॉलेजियम क्या कर रिकमेंड करता है कि अगला जज कौन होगा, अपॉइंटमेंट किसका कहाँ होगा, ट्रांसफ़र कहाँ होगा। इनकी रिकमेंडेशन के बेसिस पे ही क्या प्रेसिडेंट उन्हें अपॉइंट करते हैं। ओके, ये प्रोसीजर क्लियर है पूरा। दो चीज़ें मैंने बताने की कोशिश की है इसमें कि हाई कोर्ट्स कितने हैं, हाई कोर्ट्स हायरार्की में कहाँ आते हैं, दूसरी चीज़ एक कॉलेजियम सिस्टम के तहत नियुक्ति होती है। तो अब इस क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो मद्रास हाई कोर्ट है उसके नए चीफ जस्टिस कौन है, तो वो हैं जस्टिस AP शाही। तो जो क्वेश्चन नंबर 4 है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। इंडिया विल प्ले इट्स फर्स्ट डे नाइट टेस्ट मैच अगेंस्ट विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री, वो कौन सा कंट्री है जिसके साथ इंडिया अपना पहला डे नाइट टेस्ट मैच खेलने जा रहा है। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें ऐसा सच कुछ नहीं है। फैक्ट आप दो तीन चीज़ें याद रख सकते हैं कि ये टेस्ट मैच होगा कहाँ, ये ईडन गार्डन में होगा। ईडन गार्डन कहाँ पर है, कोलकाता में। ओके, दूसरी चीज़ क्या है, ये कंट्री दूसरा कौन है जो इंडिया के साथ मैच खेलने वाला है, वो है बांग्लादेश। और तीसरा एक फैक्ट रहेगा, इसमें पिंक कलर की बॉल यूज होगी। डे नाइट से मेरा सेंस क्या है, आप लोगों को पता है कि जो टेस्ट मैच चलता है वो सुबह स्टार्ट होता है 9-10 बजे के आसपास, देन 5 बजे के आसपास तक चलता है शाम में। लेकिन अब क्या होगा, ये दोपहर के आसपास स्टार्ट होगा और रात में 11-10-11 बजे तक चलेगा, तो उसी को डे नाइट का नाम दे दिया गया है। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 5 है उसका फाइनल आंसर है ऑप्शन बी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। द 2019 समिट ऑफ रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप विल बी हेल्ड एट विच प्लेस। तो RCEP है, पहले इस ग्रुप को समझ लेते हैं उसके बाद फिर क्वेश्चन पे लौटेंगे। ओके, तो RCEP क्या है, एक रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, एक पार्टनरशिप बनाने की बात हो रही है जिसकी कि अभी मीटिंग होनी है, अभी ये फाइनल नहीं हुआ, ये बात ध्यान रखना। इसके लिए इंडिया की तरफ से भी कोई मिनिस्टर जाएंगे जो कि वहाँ रिप्रेजेंट करेंगे और अपना पक्ष रखेंगे। इसमें क्या है कि टोटल 16 कंट्रीज़ हैं जो कि मिलके क्या चाहते हैं कि जो गुड्स हैं उनका फ्लो बहुत आसानी से हो, रादर देन कि जो कस्टम ड्यूटी वगैरह है ये सब लगाई जाती है उनकी वजह से फ्री फ्लो है जो गुड्स का वो रुकता है। तो ये कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप चाहते हैं। उसमें जो 16 कंट्री है वो कौन कौन सी कंट्री भाग ले रहे हैं, ये मैप मैंने यहाँ पे डाला है, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि ये पैसिफिक ओशियन है। ओके, इस साइड देखिए आप पैसिफिक ओशियन का वेस्टर्न साइड, तो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो कंट्री जो येलो कलर से हो रहे हैं वो सारी कंट्रीज में शामिल हैं, उनका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। आप याद कैसे करेंगे, ये बहुत आसान तरीका है। 10 तो आसियान की कंट्री, आसियान मतलब एशिया के साउथ ईस्ट एशिया के जो कंट्री हैं वो कौन कौन से हैं, आप लोगों को यहाँ से याद, यहाँ से स्टार्ट करेंगे आप। वियतनाम, थाईलैंड, लाओस, म्यांमार, देन दिस इज़ मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, और यहाँ ब्रुनेई, फिलीपाइंस, ये कंट्री हैं, इनको मिला के ये हो जाता है। और बाकी 6 कंट्री कौन सी हैं वो अभी ऐड हुए हैं, उनमें एक तो चाइना है, एक इंडिया है, एक न्यूजीलैंड है, एक ऑस्ट्रेलिया है और एक जापान है, प्लस एक साउथ कोरिया है। आप देखेंगे मैप में ये सब दिख रहा है, क्योंकि जो येलो कलर है उसमें साफ साफ ये साउथ कोरिया, ये जापान है। दिस इज़ चाइना, दिस इज़ इंडिया
और ये रहा न्यूजीलैंड, और ये है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट है माना जाता है, उसके साथ साथ उसमें बहुत सारी कंट्री भी हैं। ये कभी मिस्टेक मत करना कि उसमें एक ही कंट्री है। न्यूजीलैंड किस कॉन्टिनेंट में आएगा? ये इसी कॉन्टिनेंट में आएगा। ओके, तो ये जो कंट्री हैं, 6 कंट्री हैं। ये क्यों ऐसा करना चाह रहे हैं, आरसीईपी बनाना चाहते हैं? क्योंकि 10 आसियान की कंट्री ऑलरेडी उनमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। ये 6 कंट्री इनका इंडिविजुअल तौर पे इनका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है आसियान के साथ। आसियान से आप लोग समझ ही रहे होंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ। 10 कंट्री हैं, उनको आसियान बोला जाता है। बस इतना इतना आप लोगों को पता होना चाहिए। वो कौन से कंट्री हैं, मैंने इनके नाम अभी आप लोगों के सामने बोले थे। ये है, अगर आप मैप में देखें, दिस इज साउथ, दिस इज ईस्ट। तो साउथ ईस्ट होता है ये, इनके मिडिल में से जाएगा, तो ये साउथ ईस्ट कंट्री बोले जाते हैं। ओके, तो ये वाली कंट्री आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इंडिया के जस्ट ईस्टर्न साइड से, म्यांमार से लेके ये पूरा, ये सब कंट्री इसमें शामिल हैं। ओके, ये वाली कंट्री, ठीक। इनको मिला के आरसीपी बनाने की बात हो रही है। अब लौटते हैं क्वेश्चन पे वापस। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि इसकी जो समिट होने वाली है 2019 की, जो कि नेगोशिएशंस होते हैं वो टाइम लेते हैं, तो समिट्स होती हैं अलग अलग प्लेस पे, तो वो किस जगह होने वाली है? तो वो होने वाली है बैंकॉक में, जो कि थाईलैंड की राजधानी है। तो जो क्वेश्चन नंबर 6 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। जो ये आरसीपी है उसके बारे में जितना मैंने जिक्र किया था उसे मैंने यहाँ पे लिख दिया है, और जितनी कंट्रीज़ में पार्टिसिपेट कर रही हैं वो सब कंट्रियों के नाम यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं। इन्हें आप आराम से देख सकते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन समिट 2019 वाज टू बी हेल्ड इन विच कंट्री? मतलब एक ग्रुप है, जैसा अभी हम लोग बात कर रहे थे किसकी, आरसीईपी की, ऐसे ही एक और ग्रुप है, उसका नाम है एपीईसी, जिसको कि एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन ग्रुप बोलते हैं। आप लोगों को वर्ल्ड मैप आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों को आइडिया होगा कि ये पैसिफिक रीजन है। अब एशिया पैसिफिक की बात हो रही है, तो पैसिफिक रीजन से कुछ लगा हुआ एशिया का रीजन प्लस दूसरा पैसिफिक का इधर वाला रीजन, ईस्टर्न साइड वाला रीजन। तो जो ब्लू कलर से जो रीजन हो रहा है इसको एशिया पैसिफिक रीजन बोलते हैं। ओके, इसके बीच में सिमिलर काइंड ऑफ जो आरसीपी की मैं बात कर रहा था, कॉम्प्रिहेंसिव लेवल पे वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन चाहते हैं, एंगेजमेंट चाहते हैं, उसी टाइप का एक यहाँ पे भी एक एंगेजमेंट चाहिए उन्हें। उसके लिए उस ग्रुप की बात हो रही है। लेकिन क्या हुआ, उसकी एक समिट होने वाली थी, वो चिले कंट्री है, जो कि आप साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में जाएंगे तो उसका जो वेस्टर्न उसका कोस्ट है उस पर एक कंट्री है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, ये चिले। यहाँ पर होनी थी, लेकिन यहाँ पे अभी अनरेस्ट चल रहा है। अनरेस्ट किस लिए चल रहा है? क्योंकि वहाँ प्रोटेस्ट हो रहा है। ओके, क्योंकि मेट्रो का किराया बढ़ा दिया था गवर्नमेंट ने, उसकी वजह से वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहे हैं, और प्रोटेस्ट बहुत वायलेंट हो गए हैं अब। ठीक है, तो यहाँ की गवर्नमेंट नहीं चाहती कि उनकी कंट्री में अब जो समिट होने वाली थी वो यहाँ पे हेल्ड हो। ठीक, अब इस ग्रुप के बारे में थोड़ा देख लेते हैं हम लोग। ग्रुप के बारे में जितने भी कंट्री थे वो मैंने यहाँ मेंशन किए हैं। जो आसियान वाली कंट्री हैं वो तो शामिल ही हैं इसमें, और बाकी जापान, साउथ कोरिया, ताइवान, हांगकांग, फिलीपाइंस, ब्रुनेई, पपुआ न्यू गिनिया। और जो इधर साइड जाएंगे आप नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में, देन आप देखेंगे यहाँ पेरू है, यहाँ पे चिले है, या मैक्सिको, यूएस एंड कनाडा, ये कंट्री मिलके इसे बनाते हैं। ओके, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है इसमें कि इंडिया इसका पार्ट नहीं है। ठीक है, तो कभी भी पूछा जाए क्वेश्चन में कि इंडिया इसका पार्ट है, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री इज अ पार्ट ऑफ दिस ग्रुप, तो इसमें इंडिया नहीं है, ये आपको स्टार मार्क करके रखना है। आरसीपी में इंडिया मेंबर है, इंडिया इसका मेंबर है, एपीईसी में नहीं है, ये ध्यान रखना है। ओके, अब क्वेश्चन पे लौटते हैं। तो क्वेश्चन में पूछ रहा था कहाँ पे आयोजित होने वाला था, लेकिन नहीं हो रहा है अब, तो वो था चिले में। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 7 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। ये एपीसी के बारे में दिया हुआ है कि चिले ने इससे पहले कब होस्ट किया था, 2004 में इसे होस्ट किया था, अब कैंसिल हो गया इस साल। और बाकी जो कहाँ होने वाला था, ये सेंटियागो उनकी कैपिटल है चिले की, वहाँ पे ये होने वाला था। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8। विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज पार्लियामेंट रिसेंटली अडॉप्टेड रिजोल्यूशन टू रिकॉग्नाइज मास किलिंग ऑफ आर्मेनियन बाय देन ऑटोमन एम्पायर एज जीनोसाइड? क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, लेकिन मैं इसको बहुत ब्रीफली आपको बता देता हूँ कि बोलना क्या चाह रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में ही पूछा है किस देश की कंट्री की पार्लियामेंट, मतलब उसकी जो सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है, वहाँ पर
एक रिजोल्यूशन पास किया गया। रिजोल्यूशन मतलब आप ऐसे समझिए कि कोई मुद्दा है, उस पर वोटिंग हुई है और लोगों ने पास कर दिया, तो वो रिजोल्यूशन हो गया। ठीक है, तो ये रिजॉल्व से निकला है ये वर्ड। ठीक है, तो रिजोल्यूशन हुआ, वो क्या है, उसने ये चीज़ रिकॉग्नाइज किया कि ऑटोमन एम्पायर, ऑटोमन एम्पायर क्या है, अब वर्ल्ड मैप देखेंगे जो टर्की वाला रीजन है ना, उसके आसपास वाला रीजन है, वहाँ पे ऑटोमन एम्पायर हुआ करता था, जिसको कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद डिसमेंटल कर दिया गया। ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ, उसको हरा देने के बाद जो इसके जो लैंड थी जितनी भी या फिर रीजन था एम्पायर का, वो सब डिवाइड कर लिया इन यूके और फ्रांस और बाकी जितनी भी कंट्री एक साथ से लड़ रही थी। ठीक है, तो अब क्या है, इसमें अर्मेनिया एक कंट्री है, उसका जिक्र किया गया है। अर्मेनिया जस्ट आप देखेंगे तो टर्की के साइड में ये कंट्री है, वहाँ पर कंट्री बनाया गया। ये सब कंट्री अभी नए हैं क्योंकि ये अभी एग्जिस्टेंस में आए हैं वर्ल्ड वॉर के बाद। पहले क्या था, अर्मेनियन पीपल रहा करते थे टर्की ऑटोमन एम्पायर में, तो वहाँ पर जो ऑटोमन एम्पायर था उसने जेनोसाइड किया था। जेनोसाइड मतलब होता है लोगों को मारा था, और जेनोसाइड का सेंस बेसिक लिटरल सेंस देखेंगे तो उसको होता है सामूहिक रूप से, मतलब लोग बहुत नंबर में लोगों को मारा जाता है कि पब्लिक प्लेसों पे और हर जगह। अभी जैसा कि रिपोर्ट्स आ रही हैं, जो ये रोहिंग्या वाला इशू चल रहा है, उस टाइप से इसको आप समझने की कोशिश करिए। ठीक है, जैसा हिटलर किया करता था, वो जेनोसाइड होते थे। ठीक है, और वो स्टेट स्पॉन्सर है कि नहीं, वो चीज़ें अलग होती हैं। लेकिन अर्मेनिया के लोग थे जो अभी इस कंट्री में रह रहे हैं, वो पहले ऑटोमन एम्पायर में रहते थे, उनकी मास किलिंग हुई थी। इस चीज़ को रिकॉग्नाइज कर रहा है अब किसी देश का पार्लियामेंट। वो कंट्री का आपको नाम बताना है कि किसने रिजोल्यूशन पास किया है कि ये चीज़ उन्होंने की थी एज अ जीनोसाइड। तो वो कंट्री है यूनाइटेड स्टेट। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी मैंने क्या बोला है। तो क्वेश्चन नंबर 8 है, उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। अब अर्मेनिया कंट्री को देख लेते हैं, वो कहाँ पर है वर्ल्ड मैप में। तो ये है रीजन, आप देखेंगे यहाँ पर टर्की के जस्ट ऊपर साइड वाला रीजन है अर्मेनिया। थोड़ा सा विजिबिलिटी कम है इसमें, लेकिन आप यहाँ पे करिए, क्योंकि टर्की के जस्ट ईस्टर्न साइड में, क्योंकि आप टर्की को आप समझिए कि ऑटोमन एम्पायर था। वैसे बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था ऑटोमन एम्पायर एक टाइम पे, लेकिन जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, मतलब समझने के लिए आप ये समझिए कि टर्की यहीं पर था, टर्की में ऑटोमन एम्पायर, और ये वाला रीजन यहाँ पर लोग रहते थे कुछ जो कि इसी का पार्ट थे, लेकिन बाद में अलग हो गए, लाइक सेकेंड वर्ल्ड वॉर और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो ट्रीटियाँ होती उनके तहत। ठीक है, अब ये अर्मेनिया का मैप है, मैंने यहाँ पे अलग सेपरेट किया, इसे जूम आउट किया है थोड़ा सा। देन अब यहाँ पे विजिबिलिटी आप लोगों को दिख रहा होगा कि ब्लैक सी के पास है ये। ओके, तो ये ब्लैक सी है और ये रहा अर्मेनिया कंट्री, और ये लैंड लॉक है, ये किसी से बॉर्डर शेयर नहीं करता है, किसी भी वाटर बॉडी से। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन से वाटर बॉडी से ये बॉर्डर शेयर करता है। तो ना तो ये ब्लैक सी से, ना नहीं कैस्पियन सी से। ओके, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो क्वेश्चन आप लोगों को समझ आया होगा, और इसका फाइनल आंसर है ऑप्शन सी, यूनाइटेड स्टेट्स। ये जो बात जिक्र हो रही है अर्मेनियन जेनोसाइड, ये 1914 टू 1923 के आसपास की बात है। अब इसे ऐसा नहीं है कि यूएसए की गवर्नमेंट पहली गवर्नमेंट है जिसने इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ किया। इससे पहले बहुत सारी गवर्नमेंट ऑलरेडी इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ कर चुकी हैं, जिसमें कि ब्राज़ील, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली और रसिया जैसे कंट्री शामिल हैं। ओके, तो इस टाइप का कोई ऑप्शन आए कि दिस वाज द फर्स्ट टाइम, इस टाइप के हैं, तो देन उसे एलिमिनेट कर सकते हो आप। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट विद रेस्पेक्ट टू द निर्वीक स्कीम। तो जो इस स्कीम है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की है, उसके रिगार्डिंग इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि इसके रेस्पेक्ट पे जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ऑप्शंस में ABCD, वो कौन कौन से ठीक हैं। तो आप देख पा रहे हैं, ऑप्शन फर्स्ट देखेंगे ECGC, ये इसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट। बेसिकली इस स्कीम में क्या है कि इंडिया को एक्सपोर्ट करना है कोई चीज़। ठीक है, जब एक्सपोर्ट करोगे तो एक्सपोर्टर जो है उन्हें इंश्योरेंस चाहिए होता है अपने एक्सपोर्ट का। क्यों? क्योंकि बीच में जो प्री शिपमेंट या फिर पोस्ट शिपमेंट जो डैमेज हो रहा है उसे कौन रिस्पॉन्सिबल है, तो उसके लिए उन्हें डेट चाहिए होता है। इंश्योरेंस के लिए आपको डेट चाहिए होगा। अब वो डेट जब मिलेगा तो उसके लिए उन्हें कुछ इंटरेस्ट देना पड़ेगा, या फिर कुछ जो लोग प्रिंसिपल लेंगे बैंक से। इसको आप इंश्योर कराना चाहते हो, इंश्योरेंस चाहते हो इसका भी, तो उसके लिए गवर्नमेंट बॉडी है जो कि ECGC है। ठीक है, यही इंप्लीमेंट कर रही है इस स्कीम को, और यही देखती है, ये बेसिकली क्या है, जो भी इंटरेस्ट वगैरह है उसका वो सब देखती है, और 90% तक कवर करती है जितना भी प्रोडक्ट है उसके वैल्यू का। तो ये इस स्कीम के बारे में। ठीक है, अब देख लेते हैं ऑप्शन को। तो ऑप्शन था आपको ECGC द्वारा ही है, दिस इज करेक्ट। अनाउंस बाई फाइनेंस मिनिस्टर, ये भी करेक्ट है।
सी ऑप्शन है इसमें, इट इन्हांस लोन अवेलेबिलिटी फॉर एक्सपोर्टर, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो हिंदी में भी आप लोग देख सकते हैं, निर्यातक, एक्सपोर्ट मतलब निर्यात, ओके, इंपोर्ट मतलब आयात। और वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर ने इसकी घोषणा की थी। और ईसीजीसी आपको याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है, ओके। तो ऑप्शन ए बी सी तीनों करेक्ट हैं, देन ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव इज अ एप्रोप्रिएट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर 9 है, उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये जो स्कीम है इसके बारे में मैंने यहाँ जिक्र किया हुआ है, एग्जैक्टली मैंने जो चीज़ें बोली हैं वही मैंने यहाँ पे मेंशन की हैं, जस्ट कि आप उसे बाद में देख पाएँ। 90% तक जो प्रिंसिपल इंटरेस्ट है वो दोनों कवर रहते हैं। सेंस क्या है, मतलब हमें एक्सपोर्ट करना है तो अपने जो माल है उसकी हमें इंश्योरेंस चाहिए, तो उसकी गारंटी चाहिए क्रेडिट की, दैट्स इट। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। अकॉर्डिंग टू मैकेफी, विच ऑफ द फॉलोइंग मालवेयर हाईजैक मोबाइल ब्राउजिंग इंफॉर्मेशन। रिसेंटली एक न्यूज आई है कि एक जो मालवेयर है उसने बहुत सारे जो मोबाइल्स हैं उसके ब्राउजिंग का जो डाटा है उसे हाईजैक किया है। तो मैकेफी जो एंटीवायरस या फिर सॉफ्टवेयर बनाता है उसने इस चीज़ का बताया है कि वो कौन सा वायरस है। पहले ये समझ लेते हैं कि ये मालवेयर वर्ड है ये कहाँ से आया है। ये दो वर्ड है, उनको तोड़ के बनाया गया। MAL मतलब माल को बनाया मैलिशियस, और वेयर लिया गया है सॉफ्टवेयर से, ठीक है। तो इनका बीच वाला पोर्शन यहाँ से कट कर दिया है और इसको मालवेयर बोल दिया गया, दैट्स इट। इसका बेसिकली क्या है कि किसी के बैड इंटेंशन से आपने कोई सॉफ्टवेयर डाला है किसी का डाटा चुराने के लिए, उसके लिए बेसिकली इस टाइप के सॉफ्टवेयर यूज होते हैं। तो जो नाम पूछा है कौन सा सॉफ्टवेयर था, कौन सा मालवेयर था, उसका नाम है घोस्ट कैट। तो क्वेश्चन नंबर 10 है, उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। हु सिक्योर्ड द फर्स्ट पोजीशन इन बेस्ट परफॉर्मिंग CEOs इन द वर्ल्ड 2019 लिस्ट पब्लिश बाय हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू। तो ये एक बॉडी है जिसने एक लिस्ट बनाई है, उसमें ये देखा गया है कि जो बेस्ट परफॉर्मिंग CEO, तो CEO क्या होते हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अब ये क्या होते हैं, आपको पता है कंपनी होती है, कंपनी में बहुत से लोगों का शेयर होता है, ठीक है। वो लोग क्या करते हैं, शेयर होल्डर है, वो कंपनी को चलाते नहीं है, वो एक ऑफिसर को नियुक्त करते हैं। ऑफिसर मतलब एक एम्प्लॉय बोल रहा हूँ मैं उस सेंस में, जो कि ये सब डे टू डे जो वर्किंग है उसको देखेगा, उसको ही CEO बोलते हैं, जो कि हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है डे टू डे उस बेसिस पे। लेकिन एक कंपनी में देखें तो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी क्या होगी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो वो कौन होते हैं, वो जो कंपनी के शेयर होल्डर होते हैं, वो लोग किसी और को अपॉइंट करते हैं कि ये बंदा है, ये हमारे बिहाफ पर डिसीजन लेगा। वो सब जो डिसीजन लेगा वो लोगों को मिला के बंदा है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। उनकी मीटिंग्स होती हैं टाइम टू टाइम, और ये जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है ये बनाते हैं, CEO को अपॉइंट करते हैं। तो ये एक ऑफिसर, एक एम्प्लॉय होता है जो कि डे टू डे बिजनेस को देखता है और विजन जो भी उसका होता है उसके अकॉर्डिंग उस पर काम करता है। तो इस लिस्ट में पूछा गया है कि कौन सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग CEO रहा है। तो इसमें जेनसन हुआंग का नाम आया है, जो ऑप्शन डी जो करेक्ट आंसर है, ओके। और सत्या नडेला किस कंपनी के CEO हैं, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताएंगे मुझे। सुंदर पिचाई गूगल के हैं और शांतनु नारायण एडोब के हैं, ओके। तो क्वेश्चन 11 का फाइनल आंसर है ऑप्शन डी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 12। विच इंडियन इंस्टीट्यूशन क्रिएटेड द फर्स्ट एवर इंडियन ब्रेन एटलस। तो एटलस के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि एटलस क्या होता है कि प्लेसेस होते हैं उनको दिखाया जाता है कि यहाँ पे ये चीज़ है, या फिर कोई भी पर्टिकुलर लोकेशन है उसको मैग्नीफाई या फिर छोटा करके उसके जो आस्पेक्ट है उनको विजिबिलिटी भी दिखाई जाती है। दैट इज एटलस का जो कॉन्सेप्ट होता है कि बड़ी चीज़ को आप छोटे फॉर्म में ला के उसे दिखा रहे हैं। सिमिलरली ब्रेन है, ब्रेन में बहुत सारे कॉम्प्लेक्स लाइक ऑर्गन वो हैं, बहुत सारे लोकेशंस हैं जिनको हम लोग वो नहीं कर पा रहे हैं मैप। उसके लिए फ़र्स्ट टाइम इन्होंने मैप किया है। इससे क्या रहेगा कि जो जितने भी खतरनाक डिजीज़ हैं, पार्किंसन या फिर अल्जाइमर वगैरह, इन सबको समझने में हमें हेल्प मिलेगी, क्योंकि बाकी कंट्रीज़ हैं उनसे आप लोग कंपेयर कर पाओगे कि सर्टेन जो सेल्स हैं या फिर वो टिश्यू हैं उसकी लोकेशन क्या है, उसके बेसिस पे
कुछ मैपिंग के द्वारा उससे समझने में हेल्प मिलेगी। तो ये जो प्रिपेयर किया है क्वेश्चन में पूछा है कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने प्रिपेयर किया है, वो है IIIT हैदराबाद। तो क्वेश्चन नंबर 12 है, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, द सेंटर हैज सेट अ टारगेट टू एंश्योर एटलीस्ट 70% इन्फेंट टू हैव एक्सेस टू ब्रेस्ट मिल्क बाय विच ईयर। तो अभी क्या हुआ कि जो हेल्थ मिनिस्टर्स हैं वर्ल्ड के, जो एक ग्रुप है जिसको बोलते हैं ब्रिक्स में आप देखेंगे ये ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना एंड ठीक है साउथ अफ्रीका, ये कंट्री मिलके ब्रिक्स नेशंस बनाते हैं। इनके ग्रुपिंग है, तो उस ग्रुपिंग में बहुत सारे लाइक डायमेंशंस हैं, जैसे सिक्योरिटी एस्पेक्ट भी है, हेल्थ एस्पेक्ट भी है, पॉलिटिकल एस्पेक्ट भी है। तो जो हेल्थ वाले एस्पेक्ट के लिए मीटिंग होती है, तो उस मीटिंग में हेल्थ मिनिस्टर गए थे इंडिया के, जो कि ठीक है, तो ये गए थे वहाँ। तो उन्होंने इस चीज़ को देखा कि ब्राज़ील में एक सक्सेसफुल मॉडल चल रहा है। वहाँ क्या है कि जो ब्रेस्ट मिल्क है, जो ब्रेस्ट फीडिंग होती है इन्फेंट के लिए, उसको कंपलसरी बनाया हुआ है, और उसके बहुत सारे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं कि मोर्टेलिटी रेट बहुत डाउन है उधर, और इन्फेंट भी हेल्दी पैदा हो रहे हैं। उसको देखते हुए इंडिया में से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। तो उसके लिए जो एक टारगेट इंडियन गवर्नमेंट ने बनाया है कि हम लोग 25 तक, मतलब 2025 तक 70% जो बच्चे हैं उन्हें एक्सेस कराने की कोशिश करेंगे। तो ये अभी जो टारगेट है इसको सेट किया गया है। तो जो क्वेश्चन नंबर 13 है उसका जो फाइनल आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, विच स्टेट हैड बिकम द फर्स्ट स्टेट इन इंडिया टू इनेक्ट अ लॉ ऑन कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे कौन सा स्टेट है जिसने लॉ बनाया, कानून बनाया, जो इंडिया का पहला राज्य बना है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में बेसिकली क्या होता है कि इससे आप समझ रहे हो कॉन्ट्रैक्ट, आप लोगों ने कभी मकान बनवाया होगा तो बोला होगा कि हमने ठेकेदार को दे दिया, मतलब सारा मकान बनाने के लिए, वो एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है जो कि लीगल होता है। कॉन्ट्रैक्ट बट लीगलिटी से बेसिकली निकला है। तो लीगलिटी क्या होती है कि जैसे अगर वो काम नहीं होता तो देन आप उसे सू कर सकते हो कोर्ट में। सिमिलरली यहाँ पे क्या है, फार्मिंग में क्या होता है कि आपने कोई फसल उगाई, उसका जो प्रोड्यूस है उसे कोई खरीदेगा नहीं खरीदेगा, इसकी जिम्मेवारी कौन लेगा, ये अभी तक तय नहीं है। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में क्या होगा कि जो प्रोड्यूसर है और जिसको चाहिए, वो दोनों ही कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं कि आप इतने % या फिर इतने क्विंटल गेहूँ या फिर कोई भी जो भी फसल है वो मुझे चाहिए इस टाइम तक। तो इससे क्या रहेगा कि जो जो किसान है उस बार्गेनिंग पावर बढ़ेगी, वो ये करेगा कि ठीक है, देन और भी ऐसे लोग मिलेंगे तो उनके साथ वो बार्गेनिंग कर सकता है। दूसरी चीज़ क्या है कि उसका जो प्रोड्यूस है वो बिल्कुल सेफ़ है कि हाँ ये बिक जाएगा मार्केट में, उसे इधर नहीं कि लाइक मार्केट में प्राइस कोलैप्स हो गई, ये सब झंझट से बच गया। इसमें बेसिकली बस क्या देखना था गवर्नमेंट को, जो राइट्स हैं लैंड के वो ना किसी तरह ट्रांसफ़र हो जाएं लाइक कैपिटलिस्ट पर्सनस के पास। उसको देखते हुए एक लॉ बनाने की ज़रूरत थी जिससे कि आप कोर्ट में जाके उस चीज़ को सेटल कर सको। तो जो स्टेट है जिसने ये चीज़ की है वो है तमिलनाडु। तो क्वेश्चन 14 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। और तमिलनाडु स्टेट आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इंडिया के मैप में, देखिए साउथ इंडिया में बिल्कुल एक्सट्रीम साउथ, ये तमिलनाडु स्टेट है। यहाँ मैंने बेनिफिट्स डाले हैं जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के, जो कि फार्मर के लिए होंगे। जो मैंने बताया मोटे मोटे तौर पे वही चीज़ें हैं, बस इसमें 2-3 बॉडीज़ का नाम लिख दिया गया है जिसमें ये बताया गया ये बॉडी बनेंगे जो कि इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कराएंगे। बाकी अभी इसमें जो शामिल किया गया है राइस, व्हीट, पल्स, ऑयल सीड एंड वेजिटेबल्स एंड फ्रूट, इनको ही शामिल किया गया है। बाकी इसे बाद में और भी कमर्शियल जो क्रॉप्स हैं उनके लिए भी इसे खोल दिया जाएगा। अभी क्यों नहीं किया है, उसका लॉजिक क्या हो सकता है, एक ये लॉजिक हो सकता है कि आपने कॉलोनियल हिस्ट्री पढ़ी होगी। तो इंडिया में लैंड साइज बहुत छोटा है, जो आप देखेंगे कि जो 1 हेक्टेयर या 2 हेक्टेयर की लैंड होती है इंडिया में ऑन एन एवरेज, जो कि 85% या 80% किसानों के पास है, वहाँ पे कमर्शियल फार्मिंग वाइबल ही नहीं है। आप क्योंकि कमर्शियल जो फार्मिंग है उसमें इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है, उसमें मशीनरी चाहिए होगी। तो इतने छोटे से लाइक लैंड के साइज़ में ये पॉसिबिलिटी कम बनती है, इसलिए इसको अभी कमर्शलाइज करने के लिए नहीं बोला गया है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। इसमें मैंने जिक्र किया है कि पर्सन्स इन न्यूज़, कुछ शख्सियत हैं जो कि अभी न्यूज़ में बने हुए हैं, तो उनका जिक्र कर लेते हैं। पहले हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो
31 अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे होता है, वो इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी होती है। ओके, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। सेकंड है साद अल हरीरी। लेबनान एक कंट्री है जो कि मिडिल ईस्ट में पड़ता है। मिडिल ईस्ट में क्यों बोल रहा हूँ? मिडिल ईस्ट का सेंस है कि आप जब वर्ल्ड मैप देखेंगे तो ईस्ट और वेस्ट होते हैं, उसके बीच में मिडिल है। और मिडिल में भी वो ईस्ट कैसे है कि जैसे कि चूँकि आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले और इवन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद भी जो पावर सेंटर है वो यूरोप की साइड रहा है पूरे वर्ल्ड का। तो यूरोप से आप देखेंगे तो उनके लिए वो मिडिल ईस्ट हो जाता है। वो मिडिल में है लेकिन जब भी ईस्ट में है उनके रेस्पेक्ट में, दैट्स वाई उसे मिडिल ईस्ट बोला जाता है। ठीक है, वहाँ पे एक कंट्री है लेबनान, जो कि मेडिटेरियन सी, आप लोगों को पता ही होगा। मेडिटेरियन सी मैंने नेक्स्ट स्लाइड में डाला है, आप देखेंगे ये वाला मेडिटेरियन सी है, ये जो रीजन है, इससे यहाँ पे एक कंट्री है जिसे लेबनान बोला जाता है। वहाँ पर क्या हो रहा है आजकल, राइट्स हो रहे हैं। उसकी वजह से जो ये इनके प्राइम मिनिस्टर हैं साद अल हरीरी, इन्होंने रिजाइन कर दिया है। और ये राइट्स क्यों हो रहे हैं? ये इसलिए हो रहे हैं कि बस उन्होंने जो व्हाट्सएप पे जो मैसेजिंग होती है उस पर उन्होंने टैक्स लगा दिया था। बस ये छोटी सी बात को लेके इतनी बड़ा इम्पैक्ट हुआ है। ओके, मूव करते हैं। जो सी नंबर है एंजेला मार्केल, ये जर्मनी एक कंट्री है यूरोप में, वहाँ की चांसलर हैं। तो ये थर्ड नंबर पे जो लेडी हैं उनका नाम है एंजेला मार्केल। फर्स्ट ये हो गए, सेकंड साद अल हरीरी हो गए, तीसरे हैं शरद अरविंद बोबड़े। ये इंडिया के 47 CJI बनने वाले हैं। CJI मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो ये 18 नवंबर से कार्यभार संभालेंगे। तो इस मैप में मैंने जर्मनी का जिक्र किया है, देखो यहाँ पे जर्मनी है, ये रहा। जर्मनी के बारे में आप लोगों को ज़्यादा जानना है तो देन आपको सेकेंड वर्ल्ड वॉर की हिस्ट्री पढ़नी चाहिए। उससे आप लोगों को ट्रू नेचर पता चलेगा कि जर्मनी का जो आज का प्रमाइसिस है, आज की जो उनकी फ़िलासफ़ी है और पीसफुल वे है, वो क्यों उन्होंने चूज किया है। ठीक है, और लेबनान ये कंट्री है, ये भी ऑटोमन एम्पायर का जो पार्ट था पहले, लेकिन अभी यहाँ पे बहुत सारी फ्रेगमेंटेड कंट्रीज़ हैं। आपको 3 चीज़ याद रखनी है इसमें। मेडिटेरियन सी है ना यहाँ पे, इस पे कौन कौन सा कोस्ट जो कंट्री है वो बॉर्डर शेयर करते हैं। तो यहाँ पे आता है सबसे पहले सीरिया, देन लेबनान, दिस इज इजराइल, देन पैलेस्टाइन। और पैलेस्टाइन वाला इशू बार बार न्यूज़ में आता रहता है। आप लोग इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते तो गूगल करके एक बार देख लीजिए, देन आप लोग समझ जाएंगे कि बेसिकली ये इशू क्या है। ओके, तो दोस्तों इसके साथ ही आज के करंट अफेयर ख़त्म होते हैं। मैं आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि जो डाउट नेट का कॉम्पिटिटिव एग्जाम चैनल है यूट्यूब पे, प्लीज़ उस पर विजिट करिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें। थैंक यू।